बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्लेन द पर्पज़ ऑफ जॉयस्टिक। याद रखिए, जॉयस्टिक इज़ यूज टू प्ले गेम्स। जॉयस्टिक हैज़ टू पार्ट्स, द बेस एंड द स्टिक। जॉयस्टिक इज़ अ पॉइंटिंग डिवाइस। पॉइंटिंग का मतलब है कर्सर को कंट्रोल करता है, किसी ऑब्जेक्ट को कंट्रोल करते मूव करता है। That consists of a base and a stick. The stick can be moved in any direction to move an object around the computer screen. स्टिक को मूव किया जाता है जैसा कि आपको इस फिगर में दिखाया गया है। ये आपके पास बेस है, ये आपके पास स्टिक है। स्टिक को हरकत दी जाती है, मुख्तलिफ़ किस्म के बटन्स भी मौजूद हैं। तो जैसे स्टिक को जिस डायरेक्शन में मूवमेंट दी जाती है उसी डायरेक्शन में वो कर्सर भी मूव करता है, वो ऑब्जेक्ट भी मूव करता है। इट आल्सो हैज़ बेस सम बटन्स। द बटन्स आर यूज टू परफॉर्म डिफरेंट एक्शन इन गेम्स सच एज जंपिंग और शूटिंग। द जॉयस्टिक आर कॉमनली यूज टू प्लेइंग कंप्यूटर गेम्स। ठीक है, तो ये अब आपके पास जॉयस्टिक है विच हैज़ टू पार्ट्स, द स्टिक एंड द बेस। देयर आर सम बटन्स टू परफॉर्म जंपिंग और शूटिंग।